बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं नाज़रीन? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में जो मैं नुस्खा बताने वाली हूँ, बहुत ज़्यादा जो लोगों को खर्राटे आते हैं, खर्राटों के लिए वो लोग परेशान हैं और जो बीवियाँ साथ होती हैं उनके लिए तो बहुत ही बड़ी परेशानी है, क्योंकि जब मर्द खर्राटे लेते हैं या बीवियाँ खर्राटे लेती हैं तो दोनों का सोना मुश्किल हो जाता है। आज इनकी परेशानी ख़त्म होने वाली है। जो भी मर्द और औरतें खर्राटे लेते हैं उनके लिए नहायत उम्दा नुस्खा है, आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ। मेरी वीडियो को अंत तक देखना है, सुनना है, ताकि आपकी परेशानी ख़त्म हो जाए। तो आइए जानते हैं कि आपने क्या चीज़ें लेनी है और इसका इस्तेमाल किस तरह करना है। जी तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में बहुत ही अच्छा नुस्खा बताने वाली हूँ। जिन लोगों को बहुत ज़्यादा खर्राटे आते हैं, आज इनका मसला हल होने वाला है। और मसला हल करने से पहले एक मैं छोटी सी बात आपकी खिदमत में पेश करूँगी। किसी ने एक दाना से पूछा, मैं बहुत परेशान हूँ, कोई हल बताइए। दाना ने जवाब दिया, मुसीबत पर हर परेशान होना हर इंसान के इंसान होने की दलील है, मगर हर वक्त परेशान रहना अल्लाह पर तवक्कुल ना करने की दलील है। इसलिए परेशानी को रोग ना बनाओ, हमेशा कामयाब रहोगे जी। तो इसलिए आपने परेशान नहीं होना। आज आपकी परेशानी ख़त्म। आपने क्या करना है, आपने अमरतास की फली, अमरतास की फली जो है ये आपको आसानी से पंसार की दुकान से मिल जाएगी। इस फली का आपने इस्तेमाल करना है। इस तरह की होगी फली, ये आपने लेनी है और इसका अंदर का गूदा आपने लेना है। ये अंदर का गूदा आपने इसको तोड़ कर निकाल लेना है, आसानी से निकल जाएगा। इसके अंदर बीज भी होंगे और गूदा भी होगा, ये आपने हासिल करना है। इसके बाद आपने क्या करना है, रीठे के छिलके आपने लेने हैं। इसके रीठे के छिलके आपने इसको तोड़ना है, इसके ऊपर का छिलका आपने लेना है। अंदर की जो इसकी गुठली है वो नहीं इस्तेमाल करनी, मैंने छिलके लेने हैं। अब मैं आपको क्वांटिटी बताती हूँ कि आपने कितने लेने हैं। रीठे के छिलके और अमरतास की फली का गूदा आपने हम वज़न ले लेना है। अगर आप 1 चम्मच रीठे के छिलके ले रहे हैं और एक चम्मच आपने जो है अमरतास की फली को लेना है, तो इस तरह आपने इन दोनों चीज़ों को 1 गिलास पानी में उबाल कर लेना है। अच्छे तरीके से हल्की आंच पर आपने उबालना है, ज़्यादा तेज़ आंच नहीं करनी। हल्की जो है आंच करने के बाद आपने जब ये उबल जाए, इसका असर पानी में आ जाए, तो आपने इसको उबाल कर छान कर आपने गरारे करने हैं। बस जी, ये अमल करना है। गले की खर्राटे लेने की वजह से आपके गले में जो सूजन आ गई है, बहुत ज़्यादा सोजिश हो गई है, वो भी आपकी ख़त्म हो जाएगी और आपका ये परेशानी भी ख़त्म हो जाएगी। देखिए कितना आसान नुस्खा मैंने आपकी खिदमत में पेश किया। आप ये नुस्खे पर अमल करके ज़रूर फ़ायदा हासिल कीजिए, दूसरों को भी बताइए, ताकि वो भी जो है लोग परेशान हैं वो भी इस नुस्खे को इस्तेमाल करके अपनी परेशानी को दूर कर सकते हैं। दुआ में ज़रूर याद रखिएगा। इंशाअल्लाह ताला बहुत ही खास वीडियो लेकर दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होंगी। बाजी पर उनको इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।